हेलो फ्रेंड्स, इस सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। जो दोस्तों ने पहली बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। चलिए फ्रेंड्स, आज एक नया फोड़ देखेंगे। ये डीवीडी है, लोकल किट लगा हुआ है। ठीक है, एसएमपीएस है, ये मदरबोर्ड है, ये ऑडियो आउटपुट बोर्ड है साउंड के लिए। ठीक है, इसका प्रॉब्लम ये है कि प्ले तो हो रहा है लेकिन ऑडियो आउट नहीं हो रहा है, मतलब साउंड नहीं निकल रहा है। ठीक है, मैं चालू करके दिखाता हूँ आपको। चालू हो गया और टेक्स्ट भी घूम रहा है। लाइट भी चल रहा है, प्ले हो गया है, लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है। मैं वॉल्यूम पूरा वॉल्यूम घुमा रहा हूँ, देख रहे हो सैं करके का आवाज़ आ रहा है, लेकिन गाना का आवाज़ नहीं आ रहा है। तो मैं पहले ऑडियो चेक कर लाता हूँ। ऑडियो में हाथ छू रहा हूँ, ऑडियो आईसी में, आउटपुट आईसी में, तो आवाज़ निकल रहा है ऑडियो। तो ऑडियो आईसी जो कि लगा है 6283, वो आईसी ठीक है। तो ये प्रॉब्लम है मदरबोर्ड का। ठीक है, तो मदरबोर्ड का ये जो मेन प्रोसेसर आईसी है, यहाँ से निकलता है ऑडियो सिग्नल। और ये जो आईसी है SHO 600A, इसका नंबर, इसमें लास्ट पिन में जाता है और उस पर आउटपुट होके ये सॉकेट में जाता है। लेकिन ये आउटपुट नहीं हो पा रहा है, इसका मतलब ये आईसी खराब है। ऑडियो इंटरफेस जो है, किसी किसी में 4558 वो आईसी लगे रहता है। तो ये आईसी को हम लोग कैसा करके ऑडियो इसमें निकाल सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे कि ऑडियो का पॉइंट से इसका लास्ट पिन को टच कर लेते हैं। देख रहे हो, आवाज आ गया। ठीक है, तो आउटपुट सेक्शन खराब है। इस आईसी का आउटपुट खराब है, आउट नहीं हो रहा है। लेकिन ये आईसी ठीक है, इसका ऑडियो सिग्नल इन हो रहा है यहाँ पे। तो हम लोग इनपुट से डायरेक्ट हमारा ऑडियो के लिए कनेक्शन दे देंगे तो चालू हो जाएगा। ठीक है, तो उसके लिए मैं ऑफ कर दिया और ये पिन को मैं काट दे रहा हूँ। ऑडियो सॉकेट जो है, ठीक है, मैं इसको काट दिया। ठीक है, तो इसका पिन नंबर 1 2 3 4 5 6 7। इसका लास्ट पिन में मैं ये तार को सोल्डिंग कर दे रहा हूँ। ठीक है, इसको दे दिया।
अभी वीडियो सिग्नल तो यहाँ पे जाएगा टीवी के लिए, ऑडियो सिग्नल लेकिन यही पिन में जाएगा क्योंकि यहाँ पे दिया हूँ। और ये जो LR ये काम नहीं करेगा क्योंकि आउटपुट LR में आता है AIC का, लेकिन मैं डायरेक्ट इनपुट का ऑडियो सिग्नल यहाँ दिया हूँ, तो यहाँ पे हमारा टीवी के लिए आउट होगा, साउंड आउट यहाँ से होगा, वीडियो तो यही रहेगा। तो हमारा ऑडियो एम्पलीफायर के लिए जो इसमें LR में लगा है ऑडियो सिग्नल का वायर, उसको भी हम लोग निकाल लेते हैं। फिर यहाँ पे जोड़ देते हैं, ठीक है। अभी चालू करके देखते हैं। देख रहे हो गाना भी बज रहा है और वॉल्यूम भी मैं कंट्रोल कर रहा हूँ, वॉल्यूम भी कंट्रोल हो रहा है, ठीक है। ठीक है, समझ गए। तो हम लोग का जब ऑडियो इंटरफेस आईसी जो है ये अगर ख़राब रहेगा, तो हमारे पास आईसी अगर नहीं है तो हम लोग डायरेक्ट AIC का इनपुट जो निकलता है वहाँ से डायरेक्ट हम लोग भी वॉल्यूम कनेक्शन करके वॉल्यूम कंट्रोल और वीडियो के लिए भी सिग्नल आउट कर सकते हैं। अभी हमारा वीडियो भी चलेगा, टीवी में भी चलेगा, बॉक्स में तो बज ही रहा है, देख रहे हो, ठीक है। तो एक प्रोसेस है, अगर आईसी है तो आईसी बदल देने से ऑटोमेटिक वो LR भी चालू हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे चैनल को देखने के लिए धन्यवाद, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और नया नया वीडियो लाते रहूँगा, और मैं टिपिकल फॉल्ट के बारे में बताता हूँ, ठीक है। थैंक यू।